आज की वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं कि क्या सही में हाइड्रोजन जो है पॉप साउंड के साथ जलता है या नहीं। तो चलिए टेस्ट करते हैं। वो गाइस, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि ये पॉप साउंड के साथ जला और बहुत ही ज़्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन यहाँ पर हुआ और अभी भी इसके अंदर से हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो ही रही है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो चलिए एक बार और ट्राई करते हैं, शायद इस बार उतनी अच्छी तरीके से ना हो। वाओ यार। तो गाइस अब चैनल सब्सक्राइब भी कर दो यार। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। चलो बाय।